माय चैनल। तो गाइस आज के वीडियो में मैं आईफोन 12 की रिंगटोन सेट करने का ट्रिक बताऊंगा। तो उससे पहले आपको मेरे वीडियो को लाइक कर देना है एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना है एंड बेल आइकन को ऑल कर देना है, जिससे मेरा सबसे पहला वीडियो आपको मिलता रहे। और कमेंट में आपको जो भी अच्छा लगा वो लिख देना है। तो चलो हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। प्ले स्टोर ओपन करना होगा। ये एप्लीकेशन आपको दिख रही होगी, ये एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेनी है। इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इसको ओपन करते हैं। इसे हम ओपन कर रहे हैं, कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। फिर आपको इसे अलो कर देना है। फिर आपको थोड़ा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करते ही ये आपको दिख रही होगी, ये ओपनिंग, ये एप्लीकेशन, ये आपको दिख रहा होगा, ये पॉइंट, वो पॉइंट को आपको उस पर क्लिक करना है। ये आप देख सकते हो, यही रिंगटोन है, हमें यही रिंगटोन सेट करनी है। तो उसके लिए आपको ये 3 डॉट दिख रहे होंगे, वो 3 डॉट पर क्लिक करना है। तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। टच करने के बाद कुछ ऐड आएगी, इसे क्लोज कर देना है। और फिर कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। इसमें आप ये देख सकते हो, ये यहाँ पर आपको दिख रहे हो ये रिंगटोन वाला, वो रिंगटोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। या आपको किसी कॉन्टैक्ट रिंगटोन, स्पेशल रिंग को कॉन्टैक्ट के लिए इस्तेमाल करना है तो भी अलार्म के लिए, लेकिन मेरी सलाह है कि रिंगटोन के लिए ही सेट कीजिए। तो ये रिंगटोन पर क्लिक कर देना है और ओके पर क्लिक कर देना है। तो कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, इसमें आपको ऑन कर देना है और फिर ये बैक आ जाना है। और फिर से आपको ये रिंगटोन वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करने के बाद ओके कर देना है, एक बार बैक आ जाना है। अब आपकी रिंगटोन वही हो जाएगी। मैं आपको लाइव दिखा देता हूँ। तो गाइस आप ये देख सकते हो, कुछ इसी तरह रिंगटोन हो गई है। तो गाइस ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को कर दीजिए एक लाइक एंड मेरी चैनल नहीं है तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को ऑल कर दीजिए, जिससे मेरा सबसे पहला वीडियो आपको मिलता है। बाय फ्रेंड्स, ऐसे इन्फॉर्मेशन के अगले वीडियो में मिलते हैं।